नमस्कार किसान भाईयों, क्रशिफाई के ये मंडी भाव अपडेट में आपका स्वागत है, मैं हूँ राश्ची आपके साथ, आईए देखते हैं उत्तर प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में फसलों के क्या दाम रहे हैं? तो शुरुवात हम करेंगे लखनौ की मंडी के साथ जहांपर गेहु के दाम 2140 रुपे रहें, चावल के दाम 2500 रुपे रहें, फिली मक्का के दाम 20040 रुपे रहें, अलिगड की मंडी में धान के दाम 3580, चावल के दाम 2770 रुपे रहे बाज़रे के दाम 1980 रुपे रहे, फिले मका के दाम 2000, गेहुं के दाम 2290 तो वहीं जो के दाम 2570 रुपे रहे आजमगड की मंडी में चावल के दाम 2530, गेहुं के दाम 2030, तो वहीं जो के दाम 2425 रुपे रहे आगरा की मंडी में चावल के दाम 2830 रुपे रहे, बाजरे के दाम 1970, पिली मक्का के दाम 2010, गेहुं के दाम 2320, तो वहीं जो के दाम 2630 रुपे रहे उनाव की मंडी की बात करते हैं जहांपर चावल के दाम 2415 रुपे पिली मक्का के दाम 2000 और गेहुं के दाम 285 रुपे रहे कानपुर की मंडी में चावल के दाम 2130 रुपे रहे लाल जुआर के दाम 2860 रुपे रहे देशी बाज़डा के दाम 250 रुपे पिली मक्का के दाम 280 रुपे रहे तो वहीं गेहूं के दाम 260 और जों के दाम 3900 रुपे रहे इसके अलावा जालून की मंडी में गेहूं के दाम 2300 रुपे रहे अब बात कर लेते हैं कि आखिर दलहन फसलों के मंडियों में क्या कुछ भाव रहे तो कानपूर देहात की मंडी में काली उरत के भाव 7820 रुपे हरी मुंग के भाव 6040 रुपे मुंग दाल के भाव 8030 रुपे छोटे चने के भाव 5350 और चने के दाल के भाव 5920 रुपे रहे कि दाल के भाव देवर्या की मंड़ी 2,400 रỡ़े अब बात कर लेते हैं तिलहन फसलों की तुपीली भीत के मन्डी में काली सरसो के भाव 6,455 रुपे रहे और सरसो तेल के भाव 15,150 रुपे रहे प्रतापगड की मंडी में काली सरसो के भाव 6,555 और सरसो तेल के भाव 16,700 रुपे रहे बुलंद शहर की मंडी में काली सरसो के भाव 6,100, सरसो तेल के भाव 15,950 तो वहीं सरसो खाली के भाव 3,255 रुपे रहे कानपुर की मंडी में काली सरसो के भाव 6,600, सफे तिल के भाव 10,450 और सरसो तेल के भाव 16,150 रुपे रहे और सफे तिल के भाव 10,450 रुपे रहे तो वहीं 12 नसी की मंडी में काली सरसो के भाव 6,300, छोटी मुंखफले के भाव 6,380, सफेद तिल के भाव 9,980, सरसो तिल के भाव 16,200 और अलसी के भाव 7,250 रुपे रहे तो किसान भाईयों ये रहा आज का उत्तर प्रदेश का मंडी भाव अपडेट क्रशी से जुड़ी और भी खबरों की अपडेट्स के लिए आप बने रहें क्रशी फाई के साथ धनिवाद